अगर आपके पेट में गुड़ गुड़ की आवाज़ें आती हैं यानी स्टमक ग्रोलिंग साउंड आते हैं तो इसको दूर करने के लिए मैं कुछ उपायों को लेके आया हूँ। तो नमस्कार मित्रजनों, आप सभी को फिट बने रहो मैं स्वागत करता हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर हमारे पेट में गुड़ गुड़ की आवाज़ आती क्यों है। अगर हम भूखे पेट रहते हैं या फिर समय पर भोजन नहीं करते तो हमारे पेट में भोजन की जगह पर वायु व गैस बनने लग जाते हैं। और दूसरी बात, अगर हम भोजन कर लेते हैं, अगर उस भोजन का अच्छी तरह से पाचन नहीं होता है तो वो भोजन हमारे पेट में पड़े पड़े सड़ा रहता है। इसके कारण भी हमारे पेट में वायु व गैस बनने लग जाते हैं। और जब यही वायु व गैस बाहर नहीं निकल पाती तो वो वायु व गैस हमारे पेट के एक स्थान से दूसरी स्थान की ओर सरकते हैं, जिसके कारण हमारे पेट में गुड़ गुड़ की आवाज़ें आती हैं। तो इसको दूर करने के लिए सबसे पहला उपाय तो यह है कि आप खाली पेट कभी ना रहें, समय समय पर भोजन करते रहें, भोजन को अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं। और दूसरी उपाय यह है कि आप अपनी पाचन अग्नि को प्रज्वलित करें, अपने पाचन तंत्र को मजबूत बनाएं। तो इसके लिए हमारे योग शास्त्र में बेहद ही महत्वपूर्ण योगासन दिया गया है। और इस योगासन के बारे में ऐसा बताया गया है कि इस योगासन को करने से हमारी पाचन अग्नि प्रज्वलित हो जाती है, हमारे पाचन तंत्र मजबूत बन जाते हैं। अगर हम अधिक से अधिक भोजन कर लेते हैं, अगर हम पत्थर कंकड़ भी अचानक से खा लेते हैं तो वो भी आसानी से हजम हो जाते हैं, यानी उनका पाचन हो जाता है। तो हमारे पेट के अंदर भोजन पड़े पड़े सड़ता नहीं है। और इस क्रिया से हमारी सोच भी खुलकर आती है और नियमित होती है। तो हमारा पेट भी साफ रहता है, जिसके कारण आपकी समस्या का समाधान हो जाता है। तो इस योगासन को करने के लिए सबसे पहले हम अपने हाथों को ज़मीन पर कुछ इस तरह से टिकाएंगे। अपने दोनों कोहनियों को नाभि क्षेत्र पर टिकाएंगे और अपने शरीर को एक लकड़ी की बाती सीधी कर लेंगे। इस आसन में हमें अपनी सामर्थ्य अनुसार रुकना है। इस आसन को 2 से 3 बार रिपीट करना ही पर्याप्त है। अगर आप बिगिनर हैं और इस आसन को नहीं कर पाते हैं तो आप अर्ध मयूरासन ही कर लें। इसको करने के लिए भी सेम प्रोसेस ही है, परंतु अर्ध मयूरासन को करने के लिए हमें इस स्थिति में रहना है। ऐसा करने से भी मयूरासन के अधिकांश लाभ मिल ही जाते हैं। अब हम दूसरे योगासन को करेंगे। इस योगासन को हमें भोजन के तुरंत बाद करना है। इस आसन को करने के लिए इस तरह से एक एक पैर को मोड़ते हुए हम वज्रासन की स्थिति में बैठ जाएंगे। भोजन के बाद हमें 3 से 5 मिनट तक इस आसन में रुकना है। इस आसन में बैठने मात्र से हमारा खाया पिया सारा भोजन पेट की अपनी सही जगह पर जाकर ठहर जाता है, यानी बैठ जाता है, जिसके कारण हमारे पेट में वायु और गैस बनने की संभावनाएं भी कम हो जाती है और हमारे भोजन का अच्छी तरह से पाचन भी हो जाता है। अब हमें तीसरे योगासन को भी करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारे पेट में वायु और गैस बन गई है तो उसे बाहर निकालना भी ज़रूरी है। और इसे बाहर निकालने के लिए बहुत सारे आसन हैं, परंतु हम यहाँ पर सिर्फ एक ही आसन को करेंगे। इस आसन को करने के लिए हमें अपने पीठ के बल ज़मीन पर लेट जाना है। अपने दोनों पैरों को मोड़ते हुए छाती के बगल में ले आएंगे और अपने दोनों हाथों से कुछ दबाव बनाए रखेंगे और अपने सिर व ठुड्डी को भी घुटनों के बगल में ले आएंगे या फिर अपने हाथों को इस तरह से पकड़ लेंगे। ऐसा भी कर सकते हैं। श्वास से सामान्य कर लें। कम से कम 1 मिनट तक रुकना है। हाथों को छोड़ते हुए धीरे धीरे वापस पूर्वावस्था में वापस। आपको मेरी वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।